सो आज हम जा रहे हैं ग्वालियर से जबलपुर, क्योंकि एक दिन बाद दीदी का सिविल जज का इंटरव्यू है। मैं ट्रेन में घुसते ही सो गया था और जब हमारी आंखें खुली तो हम जबलपुर पहुंच चुके थे। सामान की केयर करना तो कोई मुझसे सीखे, उनको सीट पे बैठा लाया मैंने। साला ट्रेन चला के लाया कि उड़ा के लाया, मजाक है क्या भाई? जब तक ट्रेन में एक दो बार सुसु न कराओ तब तक यात्रा पूरी नहीं होती। तो जबलपुर स्टेशन के कान पर ही एक होटल है जिसपे हमने रूम बुक किया था, हम उसकी तरफ जा रहे हैं। तो ये हमारे रूम का आलिशान कमरा है जिसमें से हम बाहर देखें तो सिर्फ हरियाली दिखती है और कुछ नहीं। मैं सोच रहा हूँ कि टी मेकर में चाय बना लूं, लेकिन ये टी मेकर है कि साला मानता ही नहीं। अब भाई टी मेकर में चाय बने या ना बने, हमको तो दूध पीने से मतलब है, तो हमने ये सूखा दूध पी लिया। भाई ये टी मेकर यहाँ फालतू में रखा है, इसको यूज होना आता ही नहीं है। अब हम नहा धो करके फ्रेश होके अब हम जाने वाले हैं इंटरव्यू के लिए।